हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइस अब मैं जा रही हूँ घूमने। देखो मैं मेट्रो में हूँ। अभी मैं जा रही हूँ अपने जहाँ पे मेरी बस खड़ी है। हम जा रहे हैं स्पीति वैली। ओके गाइस, मैं सोलो ट्रिप पे जा रही हूँ। मैं आपको दिखाती हूँ। देखो ये मेरी कैब है। हम एक होटल में रुके थे यहाँ पे वॉशरूम वगैरह के लिए। हमने यहाँ पे लंच भी किया था, ब्रेकफास्ट किया था। देखो ये होटल था, ये किंग हिल्स का ही था। जो भी था सारा कुछ उनकी साइड से ही था। और हम बस में सारे लोग बैठे थे, बोर हो गए थे बैठे बैठे, क्योंकि बहुत लंबा ट्रिप था। पहले दिन तो बोर हो गए थे, सारे नए लोग मिले मेरे से। बहुत मज़े आए, हम सब ने बहुत फ़न किया। मैं आपको आगे वीडियो में दिखाती रहूँगी। हम फिर एक ढाबे पे रुके, खली द ग्रेट खली ढाबे पे। फिर यहाँ पे हमने फ़ोटो वोटो क्लिक किए। यहाँ से हम चल दिए नेक्स्ट। हमने फिर देखो ये मैं हूँ, ये हम सोलन वैली पहुँच चुके थे, सोलन बस स्टैंड। बाय बाय।